गाइस, आज की वीडियो होने वाली है अनबॉक्सिंग नए रक्षाबंधन गिफ्ट। पहला मैं दिखाती हूँ आपको ये सेलिब्रेशन चॉकलेट्स। ये पहले इधर से टेप है। अच्छा, थोड़ी आवाज़ कम कर लूँ। ये इसमें दो बड़ी वाली और एक छोटी वाली डेयरी मिल्क और दो जेम्स एंड 1 2 5 स्टार। ये मेरी फेवरेट चॉकलेट्स है। वो क्रैकर वाली नहीं जाते आप, क्रैकर ऐसे फट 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 फटते हैं वो मुँह में, वो वाली मेरी फेवरेट है। आपकी कौन सी फेवरेट है कमेंट में बताना। अब नेक्स्ट है नाचो का डब्बा। Barbecue the hot, spicy, chilled taste infused with spices, sweet, citrus or sweet, heat, tangy, smoky, rich flavor है। और ये सिल्स जेलापेनो। The simple heat of jalapeno peppers balanced with fresh rounded flavor will size your taste buds and leave you wanting more. Interesting नाम है इसका। चलो, ये टोमेटो मैक्सिकाना juicy red tomatoes and jalapeno instantly capture the taste buds and refuse to release the scrumptious smell till last. चलो नेक्स्ट है ये ब्लू वाला पड़ गया, ग्रीन पड़ गया, ऑरेंज। चलो ऑरेंज दिखाती हूँ। Peppery experience the heat of peppery chili with tangy lemon flavor and then feel the warm African glow. ये काफी टेस्टी है। चलो, वैसे आपको एक चीज आपने नोटिस की, चपाती गेमर जो भी चपाती गेमर देखते हैं वो लाइक जरूर करना कि वो जब भी स्टार्टिंग में आते हैं कहते हैं हेलो फैलर्स, कहता है कि हेलो गाइस माय नेम इज फम्मी है उसका क्या रियल नाम, मुझे अभी तक ये कंफ्यूजन होती है। जिनको पता है वो ज़रूर मुझे कमेंट में लिख के देना। नाचोस का डब्बा तो क्लोज हो गया। अरे सोचा नहीं कि हमें वो फ्रिज में नहीं रखा, हमने वो लग लिए नाचोस का। ठीक है, डार्क चॉकलेट मिल्क अमाउंट चॉकलेट विद चॉकलेट क्रीम एंड क्रिस्पी राइस।
चुका है, इसमें बहुत सारी ढेर सारी चॉकलेट्स, आप देख ही सकते हैं। देखो गाइस, थोड़े एक चॉकलेट ले लिए और चलो मैं सारी डाल देती हूँ। ये नहीं कि मुझे एक ही दिए, सारी भैया कर लेते, भैया बहुत भाई है, इतने भाई है आप हैरान हो जाओगे कितने भाई है, गिफ्ट कितने हो गए भाई। ठीक है, ये तो टट्टी है। यू चलो मैं नेक्स्ट गिफ्ट गाइस, नेक्स्ट है आर्ट एंड फन ब्लो एयर ब्रश अफेक्ट्स स्प्रे पेन्स। चलो खोलते हैं, में दो है, एक अच्छा को दे दूँगी, एक मैं रखूँगी, डांडा खेलूँगी इससे, ठक चिक्का ठक चिक्का ठक चिक्का। चलो ये डांडिया टूट गया। इसके साथ चार मारकर इसको कुछ इस तरह से खोलना है। केरा पेपर, चलो इसको टेस्ट करते हैं। मैंने इस पर रख करना आ रहा है एक्चुअली वर्क। works. और मेरा और कुछ ये भी है। वाओ, एक्सटेंशन अंदर से मैं गाइस बता दूं तो ये मैंने पहले ही खोल लिया। ये बहुत दिन से नाराज हो मुझे स्प्रे पेन बहुत पसंद है। अच्छा चुप हो जा प्लीज। अभी तो 8 इयर्स चलो स्टार्ट करते हैं। ये जैसे नोट कर रही है ना, इसको ऐसे कलर भी कर सकते हैं। मेरा फोटो जाए बहुत अच्छा आ गया। मैंने थोड़ा अजीब, ये देखो हम इसको यूज कैसे करते हैं, मैं तो भूल ही गई। सिखाया था सुबह। नेक्स्ट चलो खोलते हैं। इसमें करेंसी कुछ और है।
क्यों लग रहा है? आपको बताओ कि मेरी हेल्प के लिए बताओ। एक मुझे बैग मिला है जिसमें 3 चीज। ओहो, चलो मैं अपना सामान इसमें कुछ रख लेती हूँ। मेरी क्रीम में आई मुझे नहीं चाहिए, पापा ने देने को अच्छा दे दिया। अच्छा है। ये हमारा नहीं और चलो मैं शूटिंग बंद करके अपने आईफोन में लगा लेती हूँ। चलो बाय। हेलो, मैंने सेम शूटिंग लगा ली आईफोन में। बस चलो गाइस, कल मिलते हैं। ओके, टाटा, बाय बाय, लव यू, बाय। और मैं पार्ट 2 ज़रूर लाएगी क्योंकि अभी गिफ्ट पूरे नहीं हुए। चलो चलते हैं।